भाइयों, आज हम आपको बताएंगे खांसी का घरेलू इलाज। शहद 2 चम्मच। शहद में 1 चम्मच नींबू या अदरक का रस मिलाकर दिन में 2 से 3 बार पिएं। और काली मिर्च 1 कप गर्म पानी में 1 चम्मच काली मिर्च पाउडर और 2 चम्मच शहद मिलाएं। रोज 1 से 2 बार इस चाय को पिएं। और अदरक पानी में 3 चम्मच बारीक कटा अदरक और 1 चम्मच सूखा पुदीना डालकर उबालें। ठंडा होने के बाद इसमें शहद मिलाएं। अब इस मिश्रण को रोज 1 चम्मच करके पिएं। और गुड़ को पीसकर उसमें आधे प्याज के छोटे टुकड़े मिलाएं और रोज 2 से 3 बार खाएं। और हल्दी दूध में हल्दी पाउडर मिलाकर रोज दिन में या रात में इसका सेवन करें।